हेलो हाय नमस्ते मु आपण मो नाम चंदन एबे मु एबे बाहरी पड़ली असुर कुमारी ये बाहागर हुए दुकान बजार अच्छी आपण मैंने आसिले भोजी भात भी करें ये बाहागर आ यज्ञ हुए यहीपटे आमको जीवार अच्छी असुरकुमारी चैरिटेबल ट्रस्ट माँ को दर्शन करिकी आसवा बोधे ये गोटे बाबा रोते नहांती बट एठी पानी आसे एबे खरा जो सुखी जाइए कि बट पानी आसे यहाँ को असुरकुमारी बोली कहे ये चप्पल थोईदवा ये गोटे पाइप लगे एपटे पानी आसे पानी तो खरा दिन पूरा सुखी जाइए ये बाबा रुहंती बाबा ये पहाड़टा मांकड़ अच्छा ये माँ गोटे मूर्ति अच्छी तले यहाँ थिला माँगर मंदिर आपण मैंने केबे एकला आसतुनी कारण मांकड़ आउ भालू हाथी एमानकर भय थाए ये आसला लोक मैंने चप्पल पिंधिक ऊपर को जाऊँगी से भी ये लिखाई दयाकर चप्पल रखु लोक मैंने मानती भी नहीं जाती भीतर को तो से आईपटे पानी आसे ये तो देखुं नलाटी ये नल पानी आसो आईटा हूँ बाबा जी पूजारी घर कराई ऊपर को जावाक रास्ता अच्छी से सीढ़ी बाटे जावाक रास्ता अच्छी ये जो सीढ़ी देखुं सीढ़ी बाटे जावाक रास्ता अच्छी
ଆଉ ଆମର ମାଙ୍କଡ଼ ଦେଖିଦିଅ। ଆଉ ତ ମାଙ୍କ